दोस्तों अभी हमारे पास ये सर्विस करने लिए आए हुए गाड़ी। तो सर्विस करने का जो तरीका होता है सब अलग होता है। मैं आप लोग को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे बहुत चीज़ से इसे चेक नहीं होता है, नहीं चेक कर पाते। कोई लड़के के पास ऐसे काम दे दिए, लड़का नया बनता है, उसको बराबर परफेक्ट नहीं मालूम पड़ता है गाड़ी पूरा कैसे चेक किया जाता है, सर्विस में क्या क्या चीज़ प्रॉब्लम है। तो आप लोग सेट है, अगर आप अपना खुद पर्सनल काम कर रहे हो तो हमारे वीडियो थ्रू से बहुत ईजी से आप जो भरभराता है गाड़ी जिससे आवाज़ आता है तो आप उसको चेक कर सकते हो। पहले मैं आपको तब एक एक बताता हूँ क्या क्या चीज़ प्रॉब्लम होता है। एक तो अभी ये नंबर प्लेट जो होता है यहाँ स्क्रू में वार्सर लगाना चाहिए, वार्सर यहाँ नहीं लगा हुआ। फर्स्ट तो ये हो गया, यहाँ भरभराता आवाज़ आता है थोड़ा सा। एक तो हो गया, हमारा काम करने की जो सर्विस करने का जो तरीका होता है वो अलग होता है, सब मैकेनिक का तरीका अलग होता है। और एक यहाँ स्क्रू नहीं था, अभी मैं इसमें आपको लोगों को दिखा रहा हूँ कि यहाँ वार्सर लग बाद में इसमें वार्सर लगाऊंगा। एक तो यहाँ देख लीजिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ भी नहीं था स्क्रू, तो हमने यहाँ भी स्क्रू लगा दिया। आप 8 नंबर का स्क्रू भी लगा सकते हो, नहीं तो आप बोल्ट भी लगा सकते हो। 8 नंबर का छोटा बोल्ट आता है, आधा इंच का आसपास रहता है। एक तो यहाँ बता दिया हूँ आपको, एक दो ऊपर ही बता चुका हूँ, अब तीसरा बताने जा रहा हूँ आपको। ये देखिए, स्क्रू अगर टूट गया है, समझ लो स्क्रू टूट गया तो आप उसको कुछ भी नहीं कर सकते। अगर स्क्रू नहीं टूटा हुआ है, स्क्रू निकल गया हुआ है तो स्क्रू उसमें आप लगा सकते हो। लगाएंगे तो इसका आवाज़ नहीं आएगा, नहीं तो इसका भी आवाज़ आता है। देखिए यहाँ स्क्रू ऐसे आता है, आपको सिंपल बता रहा हूँ। आवाज़ सुना दिखा रहा हूँ, ये देखो ये ऐसे आवाज़ करता है। देखिए क्योंकि यहाँ स्क्रू लगा नहीं है, ढीला है। एक तो ये देखना चाहिए। और ये जो गार्ड होता है, देखिए गार्ड, ये गार्ड में जितना स्क्रू है आप इसको भी चेक कर लेना चाहिए। ये भी ढीला रहता है, कभी भी आवाज़ आता है गाड़ी में। एक अभी आप बता दिया, 1 2 3 4 चीज़ बता दिया। अब दूसरा और भी बताने जा रहा हूँ मैं। एक इधर ये देख लीजिए, यहाँ भी स्क्रू नहीं लगा हुआ है। आप सोचोगे स्क्रू मैंने खोला, स्क्रू यहाँ खुला, मैं खोला नहीं हूँ, स्क्रू भी नहीं है। समझ लो पट्टी भी आती है अंदर, पट्टी भी नहीं है। तो मैं ये सब फिटिंग करूँगा कि हमारे पास सर्विस के लिए आई है। इसमें आवाज़ थोड़ा भरभराता है, गाड़ी थोड़ा आवाज़ जो होता है अलग हो जाता है। जैसे कोई पतरा लड़ रहा है, इसमें आवाज़ आता है क्योंकि ये ढीला रहता है। देखिए, और यहाँ भी स्क्रू भी चेक कर लेना चाहिए, इधर भी सब स्क्रू ढीला रहता है तो इसका थोड़ा जो साउंड होता है चलता है तो गाड़ी थोड़ा साउंड अलग हो जाता है। अगर फुल टाइट रहेगा तो थोड़ा साउंड अच्छा रहता है, अच्छी गाड़ी चलती है। चलने मतलब गाड़ी तो आपका चलेगा, मतलब साउंड नहीं आएगा, ऐसे आवाज़ नहीं आएगा। अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन घंटी दबाओगे, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा बहुत ईजी से आपके पास पहुँच जाएगा।